बंदर सूखा। मैं एक पेड़ पर रहता है। जंगल में बारिश होने वाली है। बंदर एक बेहद बड़ा तालाब खोदना शुरू करता है। बंदर एक बेहद बड़ा तालाब खोद देता है। बंदर फिर आसमान की ओर देखता है। तभी बारिश शुरू हो जाती है और तालाब पानी से भर जाता है। फिर बंदर पानी पीने लगता है और जंगल के सारे जानवर भी पानी पीते हैं। तभी कहीं से दो मोटे हाथी आते हैं और तालाब को बर्बाद कर देते हैं। ये देखकर बंदर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।